क्रंची स्लाइम के इंग्रेडिएंट्स हैं वो है मिक्सिंग टूल, फूड कलर, आई हैव टेकन ग्रीन, यू कैन टेक एनी, मिक्सिंग बाउल, फेविगम, क्रंची बॉल्स, ये बहुत मेन है क्योंकि हम लोग क्रंची स्लाइम बना रहे हैं, और थोड़ा सा स्लाइम एक्टिवेटर। और अगर आपके पास स्लाइम एक्टिवेटर नहीं है तो आप डिटर्जेंट पाउडर को वाटर में मिक्स करके डाल सकते हैं। तो स्लाइम बनाने के लिए पहले हम लोग फेविगम को डालेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने ग्लू को ऐड कर लिया है और अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे फूड कलर। उसके बाद हम लोग ऐड करेंगे स्लाइम एक्टिवेटर। उसके बाद हम लोग आराम से मिक्स कर स्लाइम बनाएंगे। अब देख सकते हैं हमारी स्लाइम आ रही है। देख सकते हैं हमारी स्लाइम बस बन चुकी है। थोड़ा सा एक्टिवेटर और ऐड करना है क्योंकि अभी थोड़ी स्टिक होगी। फ्रेंड्स, हमारी स्लाइम बस रेडी हो चुकी है और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपनी क्रंची बॉल्स। ये मैंने कलरफुल ली है, आपको फ्रेंड्स मैं इसे थोड़ा सा हैंड से भी मिक्स कर लूँगी एक्टिवेटर ऐड करने के बाद। आप देख सकते हैं हमारी स्लाइम बस रेडी हो चुकी है और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपनी क्रंची बॉल्स। मैं इसे बाउल में ही डाल दूंगी। फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे अपनी क्रंची बॉल्स। फ्रेंड्स, हमारी क्रंची बॉल्स चल चुकी हैं और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, इसे मिक्स करने में बहुत मजे आते हैं और आप देख सकते हैं अपनी स्लाइम को। मैं इसे टेबल पर रख दूंगी और जो क्रंची बॉल्स हैं उन्हें भी डाल दूंगी। अब हम अपनी क्रंची स्लाइम को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये बहुत कलरफुल और अच्छी बनी है दिखने में और छूने ही बहुत सॉफ्ट और क्रंची सी है। क्रंची सी स्लाइम अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना और कमेंट में बता देना कि आपको क्रंची स्लाइम कैसी लगी।